टाइपिंग मोड रहेगा दोस्तों स्क्रीन टू स्क्रीन रहेगा। अब स्क्रीन टू स्क्रीन क्या रहता है दोस्तों, आपके सामने स्क्रीन पे पूरा मैटर मिलेगा और उसी मैटर को देखते हुए मतलब सामने देख करके आपको इसी को टाइप करना है ऐसे कैसे, मतलब मैटर सामने रहेगा और नीचे ऐसे कैसे आपको उसको टाइप करना है। हाईलाइट मैटर नहीं रहेगा, मतलब हाईलाइट नहीं होगा उसमें कुछ भी, आपको उसी को देखते हुए टाइप करना है। ठीक है, साथ में आपको जो उसको टाइप करने के लिए जो मिनट मिलेंगी ना, वो मिलेंगे आपको 15 मिनट, मतलब 15 मिनट आपको मिलेंगी, उसमें आपको टाइप करना है। ठीक है, उसके बाद देखो क्या करना है, टाइप कितने की स्ट्रोक आएंगे, तो यहाँ पे बात करें दोस्तों 2000 की स्ट्रोक होंगे, उनको आपको टाइप